बिल्ली को छींक आ रही है। आ आ आ। अरे छींक से गेंद निकल गई। फिर छींक। वाह, केक भी आ गया। अरे बाप रे, केक तो सिर पर गिर गया। छींक भी जादुई हो सकती है। दोस्तों, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। आपके साथ भी वैसा ही मजा होने वाला है।